हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं अच्छे होंगे। बुजुर्गों के नुस्खे न केवल घरेलू उपचार हैं, बल्कि यह एक सांस्कृतिक विरासत भी है जो हमें अपने पूर्वजों के ज्ञान और अनुभव से जोड़ती है। बुजुर्ग वो वृक्ष होते हैं जो पूरे परिवार को छाया में रखते हैं, अपने होते परिवार के किसी भी सदस्य के ऊपर दुख का बादल मंडराने नहीं देते हैं। इसलिए बुजुर्गों को मान देना चाहिए। सर्दी जुकाम के लिए तुलसी, अदरक और शहद का काढ़ा पिएं। त्वचा की देखभाल के लिए हल्दी और बेसन का लेप लगाएं। पेट दर्द के लिए अजवाइन, सौंठ और काला नमक मिलाकर गुनगुने पानी के साथ ले लें। तुलसी के पत्तों को पानी में उबालकर इसका काढ़ा बनाकर पिएं। तुलसी की पत्तियों का रस एवं अदरक के रस के साथ मिलाकर शहद के साथ खाएं। 1 चम्मच अदरक के रस को शहद के साथ चाटने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। अदरक को पानी में अच्छी तरह उबाल लें। जब इसका काढ़ा बनकर तैयार हो जाए तब 2 चम्मच शहद में मिलाकर पीने से खांसी में आराम मिलता है। अनार के छिलकों को छाया में रखकर सुखा लें। अब एक एक टुकड़ा मुंह में रखकर इसको चूसते रहें। सूखी खांसी में बहुत लाभ मिलता है। अनार के रस को गर्म करके पीने से खांसी जल्दी ही ठीक हो जाती है। आपको हमारी जानकारी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जो भी नया वीडियो हम डालें सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे जी। लाइक करें, शेयर करें। आपको किसी भी चीज़ की जानकारी लेना हो तो कमेंट्स में लिख कर भेजें। जय श्री कृष्णा।